सिंगरौली के सराय क्षेत्र में आज सुबह से ही मंडरा रहे बारिश के बादल। सुबह ही रिमझिम बारिश के बाद शाम 6 बजे ओलों के साथ बरसे। लगभग 20 मिनट तक बड़े ओलों के साथ हुई बारिश से ठिठुरन की फिर से दस्तक हुई है। वहीं ओले गिरने से किसानों के कलेजे दहल गए हैं। ओले के साथ हुई बारिश से पूरे सिंगरौली सराय क्षेत्र के किसानों के माथे पर चिंता की लकीरें दिखाई पड़ रही हैं। 25 से 50 ग्राम तक के ओले खेतों में खड़ी गेहूं, चना और सरसों की फसलों पर मानो तबाही की तरह टूटे और सिंगरौली सराय क्षेत्र की पहाड़ियां कश्मीर की वादियों की तरह सफेद हो गई। आलम यह है कि इस आसमानी तबाही के बाद फसलों की नुकसानी का अंदाजा लगाना मुश्किल है। खेती बाड़ी अरहर, चना, गेहूँ। कितना अनुमान लगाया जा सकता है कि कितना नुकसान हुआ होगा गरीबों का? गरीबों को नुकसान बहुत हुआ सर। खेती बाड़ी पाथर में टूट गई, सब लोग खराब हो गए। राई हमार पूरा पकड़ लाल सब झरिए राई। और जब जब तूफान मारी तो कपड़ा हमार पूरा गिर गया नीचे, कपड़ा वाला मकान डाल है। तो अब नुकसानी की भरपाई कैसे हो? भरपाई अब भाई का कहीं कसके हो, जसके हो हम का कहीं।